एटा एक्चुअली गोटे एंडेमिक डिजीज एटा जानते 2009 रे जेमती गोटे एपिडेमिक प्रोपोर्शन नहीं जाइतला स्वाइन फ्लू एटा एबे एंडेमिक डिजीजटा एथर टिके लागुची टिके एपिडेमिक प्रोपोर्शन रे नहीं जाइची कारण नंबर ऑफ केसेस एथर टिके अधिका ହେଇची गत वर्ष किछि वर्ष तुलन एटा को एक्चुअली दीटा पीक आसे गोटे समर रे आसे समर में रेनी सीजन रे बेसिकली आसे जून जुलाई रो स्टार्ट के सेप्टेम्बर जाए रहे आ गोटे नवेम्बर डिसेम्बर आरंभ के मार्च जाए रहे एटा दीटा फास्ट मेजर पिकटा होची समर रे जोटा आसे किंतु एटा दीटा सीजन पे हमें प्रिपेयर्ड था दरकार एटा गोटे डिफरेंट देन कोविड एला जे इथरे यार वैक्सीनेशन भलो वैक्सीनेशन अवेलेबल अच्छी जोटा कि बहुत दिन रो अच्छी एवं प्रति वर्ष से वैक्सीन टाक ट्विक कर दियंती सो द नुआ स्ट्रेन जोटा भी आसला ताको कवर करि पारे आ द्वितीय कथा है यार गोटे आंटीवायरल ड्रग अच्छी जोटा असिलटामिविर जोटा कि हाईली इफेक्टिव अगेंस्ट सेटा भी इजिली अवेलेबल अच्छी खाली आम रहा डायग्नोसिस करवा कि डायग्नोसिस सस्पिशन हवा दरकार जहाँ कर सपोज हाई ग्रेड फीवर अच्छी ब्रेथलेसनेस कफ यही टाइम रोचे आप फिल कले ना यहाँ ये नुहे WBC काउंट देखले नॉर्मल अच्छी लगुच भाइरल इन्फेक्शन हो पारे टेस्टिंग टिके आमर सर्टकमिंग्स अच्छी क्या गवर्नमेंट रे फैसिलिटी ना RMRC करुच्ची तो मुझे जानी अन्य को जगह कर प्राइवेट रे किसी फैसिलिटी जो कर बहुत कस्ट पड़ जाऊँगी तेणु से जिते आप सस्पिशन बेला आप आंटीवायरल ड्रग नेले जीवे डाक्तर पाक देखा करेंगे इवेन से WHO कौच जदि सस्पिशन रोचे तेल आंटीवायरल ड्रगटा स्टार्ट करदे और टेस्टिंग पठेबा पर्टिकुलर जो ऑक्सीजन कमिला से आम अपेक्षा करवानी जे आम रोगटा डायग्नोसिस है दबा आउ गोटे वैक्सीनेशन जो मैंने हाई रिस्क इंडिविजुअल आम जान जमी कोविड रे हाई रिस्क है जो मैंने एबव 60 एल्डरली जो मैंने कोमोरबिड है जो इम्यूनिटी कम से हाई रिस्क सीवियर डिजीज होवार से वैक्सीनेशन मस्ट इनफैक्ट गोटे अडल्ट वैक्सीनेशन जोटा अच्छे समस्त रेकमेंडेड एबव 3 इयर्स समस्त पर्टिकुलर जो हाई रिस्क टिकर अच्छा प्रेगनेंसी अन्य कंडीशन जोटा कहली से निश्चय आप वैक्सीनेशनटा देदेले ये रोगर सिवियरिटी आनी आप आफेक्शन मैंने आफेक्ट हबार संभावना वर्चुअली रही जदि भी हम सीवियर डिजीज तो केवे भी हम ना एटा यूजुअली फेब्रुआरी जन लास्ट कर लगुच मार्च मत लगुच बाय एंड ऑफ मार्च एटा आम एथर बाहर जाइथिबा एटा तो रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट इन्फेक्शनटा जमती आप कोविड स्प्रेड होता सेमती स्प्रेड हम आपण कासुचंती आपण पाखे मो देर मत इन्फ्लुएंजा है मो कासुची मो पाखे जी ठिया से जब अनप्रोटेक्टेड जब वैक्सीन बॉडी रे इम्यूनिटी नहीं हबार संभावना रहा जदि ड्रॉपलेट गोटा कौन सरफेस रे पड़ी मुझे सरफेस हाथ मारली फिर मुह नाक कि आखिरे मारली ताले सेटा फिर स्प्रेड कर संभावना एक्जाक्टली जमती आप कोविड स्प्रेड करता ड्रॉपलेट इन्फेक्शन एटा भी सेमती आइसोलेसन आवश्यकता से ना जी कि आम निजी प्रोटेक्ट करे जो आम वैक्सीनेशन नवा जदि आमर किसी सेमती कंडीशन अच्छे सीवियर डिजीज होर संभावना अच्छी किंबा जदि आमको कासुची तेल मुझे बाहर को जाऊँ मास्कटा पिंधि एटा कोविड वाला एटा नुहे ये मास्क आम जब पिंधा तेल स्टैंडर्ड मास्क एटा सफिशिएंट कि एटा प्रोटेक्ट कर एतर माइक्रोनटा टी अधिका तेणु से या भाई कोविड भाया नुहे कि इवेन मास्क थ्रू रे भी आप स्प्रेड कर जाऊला आदि आपंकर टी भलनरेबल एज ग्रुप अच्छा कि भलनरेबल कैटेगरी अच्छा सीवियर डिजीज हबार ताले जमती आमर भिड़ भाड़ एरिया को जीवे ना जदि जीवे मास्क पिंधे से जस्ट माइनर आपड़ जदि टी माने बियर करवा कि फॉलो करियो जोटा आम कहते स्टेप्स गुड़ा जोटा जमती आम कोविड बेलू बुझीते तार जब किसी परिमाण आम स्टेप्स गुड़ा फॉलो करवा एवं जदि वैक्सीनेशन नहीं ना वैक्सीनेशन नहीं जीवे एवं अर्ली स्टेज रे जदि आप डाक्तर को परामर्श ने ताले मो मत डरबार नहीं कोविड भाया ये डरबार किसी सेमती ना हाँ निश्चय एल्डरली लोक मुझे कहि वैक्सीनेशन नहीं जातु प्लीज छोट पिला जो प्रेगनेंसी प्रेग्नेंट लेडीज मानी से वैक्सीनेशन नहीं जाटा भल वैक्सीनेशन अवेलेबल ओनली खाली कस्ट गोटे कन्स्टेंट तेणु गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट रही लो प्राइस रे वैक्सीन टाक केमती जदि अवेलेबल कर तार वैक्सीन अपटेकटा टी लोकों भीतर अधिकार रही।